दोस्तों हमारे इस आखिर पॉपिंग साउंड आते कहाँ से? तो दोस्तों हमारे हड्डियों के जॉइंट के बीच एक सिनोवियल फ्लूइड होती है जो हमारे बोन्स के स्मूथ मूवमेंट में हेल्प करती है। इस फ्लूइड में दोस्तों CO2 और ऑक्सीजन के कुछ गैसेस मिक्स होते हैं। अब जब हम अपने जॉइंट्स को एकदम से पुल या पुश करते हैं तो हमारे दोनों जॉइंट के बीच की वॉल्यूम बढ़ जाती है और प्रेशर कम हो जाता है। हेनरीज के लॉ के अनुसार दोस्तों प्रेशर कम होने की वजह से लिक्विड और मिक्स गैस बबल का रूप ले लेती है और कुछ ही सेकंड पर दोस्तों ये बबल्स इस पॉपिंग साउंड्स के साथ बर्स्ट हो जाती है। और दोस्तों आपने अनुभव किया होगा तो अगर मैं दोबारा इसे करने की कोशिश करूँ तो फिर उसमें आवाज ही नहीं निकलती। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों कि गैस को फ्लूइड में दोबारा मिक्स होने के लिए 20 से 30 मिनट कम से कम लगती है। और दोस्तों जब तक ये गैस अच्छी तरीके से फ्लूइड में मिक्स नहीं होगा तब तक बबल्स बन ही नहीं सकते। और दोस्तों ये वीडियो उनके साथ शेयर करना जो काफी ज्यादा मट्ठा तोड़ने के शौकीन होते हैं। अगर वीडियो नॉइजफुल लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।